हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। और एक बार फिर से आप लोगों के बीच में मैं गोपाल सिंह सक्रावार आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और पहले बता दूं, मैं हमारा इंस्टीट्यूट भोपाल में नादरा बस स्टैंड के पास में है, सक्रावार इंस्टीट्यूट। जो भी बच्चे मोबाइल रिपेयरिंग एडवांस लेवल में सीखना चाहते हैं, लैपटॉप रिपेयरिंग एक एडवांस लेवल में सीखना चाहते हैं, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। बिल्कुल एडवांस लेवल में हम चिप लेवल में मोबाइल रिपेयरिंग, लैपटॉप रिपेयरिंग सिखाते हैं। ठीक है दोस्तों, अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आज हमने लिया टेक्नो का एक सेट लिया है। तो ये स्कीमेटिक डायग्राम के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसमें हम पावर की के बारे में देखेंगे कि ऑन ऑफ बटन पर सप्लाई कहाँ कहाँ से बनती है और कैसे कहाँ कहाँ जाती है ना। तो ये हार्डवेयर सॉल्यूशन होगा। ठीक है दोस्तों, तो अब हम देखते हैं कि ये सप्लाइयाँ कहाँ कहाँ से बन रही है। तो अब इसको हम जूम करके देखेंगे। तो ये देखिए, ये ये ऑनलाइन ऐप होता है, थोड़ा स्लो वर्किंग होता है। ये ये देखिए, तो ये ऑन ऑफ की है हमारी। इसको हम कई बार ये, अगर इसमें वोल्टेज नहीं आता है या ऑन ऑफ की ख़राब हो जाती तो हमारा फ़ोन डेड मोड पर बना होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस पर देखिए, पावर की पर एक सप्लाई आ रही जो रेड वाली है। ये वाली जो सप्लाई है ये रेड की पावर की है। और ये और एक बी बैट की सप्लाई ये वाली जा रही, देखिए आप। तो ये सप्लाई जो है 3.7 वोल्टेज इस पर है ना दोस्तों। आपको और जूम करके दिखा देता हूँ, नहीं दिखता होगा तो ये देखिए। ये तो ये पावर की पर हमारी यहाँ पर सप्लाई, ये पावर की पर जा रही है ना। तो अब देखिए आप, ये इसके बाद दो सप्लाइयाँ और इस पर आ रही हैं। जो सप्लाइयों के नाम हैं DN और UP, यानी ठीक है। तो ये एक डाटा नेगेटिव की लाइन है और एक ये यूपी, यानी कि ये आईसी से हमारे यानी प्रोसेसर द्वारा जो सिग्नल पहुंचाए जा रहे हैं। यानी यू का मतलब होता है एक आईसी की कोडिंग होती है, तो उससे प्रोसेसर द्वारा यहाँ पर सिग्नल आएंगे, तब भी हमारी पावर की वर्किंग में रहेगी। ठीक है दोस्तों, अब आगे हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये पावर की। तो इसमें सप्लाई कहाँ से आ रही है, तो हम देखिए, हम आगे बढ़ेंगे। तो देखिए, ये कंपोनेंट लगा है यहाँ पर हमारा, क्या लगा है, रजिस्टर लगा है। ठीक है, और ये 10K का रजिस्टर है ये। ठीक है, अगर ये भी ओपन हो जाता है तो आपकी पावर की वर्किंग में नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, तो पावर की में आपको पावर की के बाद इस रजिस्टर को चेक करना होगा। अब आगे बढ़ते हैं हम। तो ये सप्लाई देखिए आप, ये देखिए, तो ये हमारी PMIC लगी है। ठीक है दोस्तों, तो ये PMIC की इस बॉल से यहाँ से सप्लाई इस पर जा रही है। ये अब हम, ये सप्लाई आपको समझ में आ गई होगी। और जो भी समझ में आपको नहीं आता है तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं, मैं अगला वीडियो वैसा ही बनाऊंगा। अब हम थोड़ा, ये स्लो वर्किंग कर रहा है। अब देखिए, ये बी बैट की सप्लाई एक आई है। ठीक है दोस्तों, तो ये सप्लाई आपको यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर भी एक रजिस्टर लगा है जो 1K का है। ठीक है, तो 1K का रजिस्टर है। अगर ये रजिस्टर कहाँ दिखा दूँ मैं आपको, तो ये लगा हुआ है ये। ठीक है दोस्तों, ये दो पॉइंट जुड़े हैं, तो दोनों पॉइंट पर इस पर सप्लाई चल रही है। अगर ये रजिस्टर ओपन हो जाता है तो हमारी पावर की पर सप्लाई नहीं पहुंच पाएगी और हमारी पावर की बंद रहेगी। तो इससे हमारा फ़ोन भी स्लिम मोड पर बना रहेगा, है ना। तो अब ये हमारी बी बैट की सप्लाई कहाँ से आ रही है, कौन सी आईसी से आ रही है, ये आपको दिखा दूँ।
ये देखिए, ये हम यहाँ से टर्न होके, ये बी बैट की सप्लाई हमारी। हाँ, तो यहाँ पर देखिए आप, एक चार्जिंग आईसी लगी है। चार्जिंग आईसी के दो बॉलों से, एक ये वाली बॉल से और एक ये वाली बॉल से, दो सप्लाइयाँ मिलकर यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट होती हुए जा रही हैं। तो देखिए यहाँ पर एक डायोड लगा है, ठीक है। तो डायोड के एक सिरे से ये सप्लाई होती हुई जा रही है। अगर ये डायोड भी मान लो शॉर्ट हो जाएगा तो हमारी ऑन ऑफ बटन की जो सप्लाई वो रुक जाएगी। अगर हमारी जो डीसी टू डीसी आईसी है, अगर इसकी बॉलों में कोई दिक्कत हो जाती है, शॉर्टिंग आ जाती है, तो भी हमारी ऑन ऑफ बटन वर्किंग में नहीं होगी। तो ये वाली सप्लाई भी आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अब इसके बाद इस पर दो सप्लाइयाँ और बन रही हैं, तो उसके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो अब हम चर्चा करेंगे VOLDN, ठीक है। ये डाटा की सप्लाई है, तो ये कहाँ से आ रही है ये देख लेते हैं हम। और जो भी बच्चे मोबाइल रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल एडवांस लेवल की भोपाल में बिल्कुल बेसिक लेवल से कंप्लीट किया जाता है, क्योंकि कोई भी चीज़ का आधार स्तंभ मजबूत होना चाहिए। देखिए यहाँ से ये सप्लाई जा रही है, अगर आपका आधार स्तंभ मजबूत होगा तो आप कोई भी काम आसानी से कर पाएंगे। काफ़ी इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो डायरेक्ट बोलते हैं कि हम एडवांस लेवल का बताएंगे, लेकिन जो बच्चे को कुछ मालूम नहीं है शुरू में, तो वो उसको एडवांस लेवल कुछ उसके सिर के ऊपर से पूरा जाएगा, कुछ उसको समझ में आने वाला नहीं है। तो हमारा उद्देश्य है कि जो भी बच्चे हमारे पास आएँ तो हम उनको बिल्कुल एडवांस लेवल का सिखाएं। देखिए ये सप्लाई हम इसमें फॉलो कर रहे हैं सप्लाई को। तो ये सप्लाई हमारी बीज वाली सप्लाई को देख रहे हैं हम। ये देखिए VOLDN, ये हम पहुंच गए यहाँ पर, ठीक है। तो ये देखिए आप, यहाँ पर एक ये क्या लगा है, रजिस्टर लगा है, ठीक है। तो ये रजिस्टर लगे हैं, देखिए आप। तो इनसे होती हुई ये सप्लाई बढ़ रही है यहाँ पे, और यहाँ पर हमारा ये होस्ट लगा है। होस्ट को CPU भी कहा जाता है। ये देखिए, ये देखिए, तो यहाँ से डाटा की लाइन जा रही है। मैंने पहले बताया था आपको कि प्रोसेसर सिग्नल की सप्लाई को पहुँचाता है। तो यहाँ से ये देखिए, तो प्रोसेसर द्वारा ये नीली लाइन दिख रही है आपको, ये भी एक सिग्नल की लाइन है और ये भी सिग्नल है। दोनों सिग्नल जब हमारे पावर की में पहुँचेंगे तभी हमारी ऑन ऑफ बटन की सप्लाई वर्किंग में रहेगी। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। और जो बच्चे भोपाल में मोबाइल रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं, लैपटॉप रिपेयरिंग एडवांस लेवल की सीखना चाहते हैं, तो वो आ सकते हैं। एक दिन का डेमो क्लास फ्री है और बहुत कम फीस पर एडवांस लेवल का बताया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगले किसी वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तो खुश रहिए आप। धन्यवाद।